डियर स्टूडेंट्स, ब्रदर्स, सिस्टर्स एंड ऑल द व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। तो उम्मीद करता हूँ, दुआ करता हूँ आप सब अच्छे हों। और विदाउट वेस्टिंग टाइम हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, हमारा वोवल ओ का साउंड स्टार्ट है। लास्ट क्लिप में हमने आपको वोवल ओ के साउंड के बारे में बताया था कि वोवल ओ का साउंड शॉर्ट साउंड बताया था हमने आपको। अब हम लॉन्ग साउंड के बारे में पढ़ रहे हैं। लॉन्ग साउंड क्या होता है? देखिए, लॉन्ग साउंड ये है, साउंड ऑफ वोवल ओ हमने लिखा है यहाँ पे। लॉन्ग साउंड छोटे ओ की मात्रा। अगर ओ के साथ कोई कॉन्सोनेंट हो और उसके बाद ई आए तो हम छोटे ओ की मात्रा इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। ओ के साथ बिल्कुल ई लगकर आ जाए या ओ के साथ फिर ए लगकर आ जाए, तभी यही साउंड हमारा होगा ओ का। कैसे होगा देखते हैं हम। देखिए, हमने लिखा बी ओ एन ई, बी यानी कि बा, बी ओ एन ई बो। ये अब ऊपर की तरफ जैसे बॉन, बी ओ एन ई बॉन, छोटा हो बॉन, बा छोटा हो ना बॉन। इस तरीके से जी लगाया तो गा हो गया, जी ओ एन ई गॉन। एच ओ पी हमने लेटर चेंज कर दिए, ये जी की जगह हमने एच लगा दिया, एन की जगह हमने पी लगा दिया, तो एच ओ हो गया, पी ई हॉप। अभी पूरा छोटा हो का साउंड है हॉप, हॉप। आर ओ पी यानी कि रा, रॉप, ये ओ का साउंड जा रहा है। इस तरीके से हमने पी हटा के डी लगाया तो रा, रो हो गया, डी आ गया इसके अंदर, रॉड, रॉड। ये हमने हिंदी में लिखा समझाने के लिए, ताकि आराम से वर्ड समझ में आ जाए, रीडिंग हमारी अच्छी हो जाए। टी ओ एन ई, टी यानी कि टा, टॉन। क्या होगा? टॉन। एस ओ आर ई, ये आखिर में ई आने की वजह से ये हमारा छोटा ओ का साउंड हुआ है। सा यानी कि सो, रा सौर। बी लगाया हमने, बी यानी कि बा, ओ आर ई बौर। टी यानी कि टा, ओ आर ई टॉर। जेड लगाया, ज ओ एन ई जोन। क्या होगा? जोन। ये ओ का साउंड है, जेड ओ एन ई जोन। ये ओ एन ई जो लिखा हुआ है ना, ओ एन ई वन होता है। कुछ वर्ड्स हमारे ऐसे होते हैं इन पर रूल्स लागू नहीं होते, अलग से लिखा है यहाँ पे एक्सेप्शन, ओ एन ई वन होता है। लेकिन जब जेड के साथ आएगा और वर्ड्स के साथ आएगा तो ओ का साउंड, जैसे जोन, टॉन, गॉन, बॉन, इस तरह का साउंड होगा। बहुत सारे वर्ड बन जाएंगे हमारे इस तरीके से। जैसे हमने लिखा एस, सा, ओ एल ई, क्या होगा ये? यस, सॉल, सॉल। ठीक है, जैसे चप्पल के नीचे का सॉल या पैर के नीचे के तलवे को सॉल बोलते हैं, सॉल। हमने यहाँ पे लिखा एम, मा, ओ एल ई, यस, मॉल, मॉल। मोल तिल को भी कहते हैं, छचुंदर को भी कहते हैं। वर्ड स्पेलिंग बाद में कराएंगे, अभी साउंड के ऊपर फोकस है हमारा। ओ का जो साउंड है वो ओ, इस तरह से लॉन्ग साउंड जो होगा ओ। जैसे हमने यहाँ पे रा लिखा, आर ओ एल ई, यस, क्या कहलाएगा? रॉल। अब हमने एल हटाया, यहाँ हमने डी लगा दिया, तो क्या हो गया हमारा? रॉड। रो, डी डाला उसमें, रॉड, रॉड, इस तरीके से रॉड। ठीक है, तो ये हमारे कौन सा साउंड है? ये हमारा ओ का लॉन्ग साउंड है, ओ का लॉन्ग साउंड। कभी कभार क्या होता है, जैसे कि वर्ड और बड़ा हो जाता है, जैसे डी आर हो गया, डी आर ओ वी, ड्रॉप। ये हमने दो कॉन्सोनेंट लगाए, आर ओ वी रॉप। अब क्या लगाया? डी। जब दो कॉन्सोनेंट होते हैं तो पहले वाले कॉन्सोनेंट में हल्का सा छोटा ई का साउंड, डी, डा का डी, ड्रॉप, ड्रॉप। अब हमने वी को एन करा, यस, क्या हो गया? ड्रॉन, ड्रॉन। जैसे हमने लिखा टी एच, था, ये आर ओ एन ई रॉन, तो क्या हो गया? थ्रॉन। तो ये हमारा लॉन्ग साउंड है। ओ के साथ कोई लेटर हो, उसके बाद ओ के साथ कोई सा भी कॉन्सोनेंट हो, उसके बाद ई हो, तो छोटे ओ की मात्रा। हमने यहाँ भी ये भी लिखा कि ओ के साथ ई आ जाए, ओ के साथ ए आ जाए, तो सेम साउंड होगा, सेम साउंड। देखिए इधर, जैसे हमने यहाँ कुछ वर्ड लिखते हैं हम ओ ई के, देखें, जैसे एफ, जैसे टी लिखा, टी ओ ई, यस, टो, टो, पैर का अंगूठा, ये टो। हमने लिखा बी, बी ओ ई, बो। एफ लिखा, फा, एफ ओ ई, फो। ओ ई एक साथ आएगा तो हमारा साउंड कौन सा निकलेगा? छोटा होगा। इस तरह ओ ए के वर्ड बहुत सारे होते हैं हमारे। ओ ए के वर्ड देखें, जैसे हमने लिखा ओ ए के, ऑक, ऑक, क्या हो गया ये? ऑक। जैसे हमने लिखा बी ओ यानी कि बा ओ ए टी, तो क्या होगा हमारा ये? बॉट। ये छोटा होगा, ये बी ओ, ये छोटा होगा हमारा बॉट। जैसे हमने लिखा यहाँ पे सी कर दिया का, सी ओ ए टी यानी कि टा, तो क्या हो गया हमारा ये? कॉट। एफ यानी कि फा, एफ ओ ए एम, हमारा क्या कहलाएगा ये कहलाएगा फॉर्म, फॉर्म। ये ओ ए जो हमारा है वो ओ का साउंड करेगा, फॉर्म, फॉर्म। जैसे कि हम यहाँ पे लिखा हमने आर, रा, ओ ए डी, तो क्या हो गया हमारा ये? रॉड, रॉड। हमने लगा दिया बा,
ROAD रॉड, तो बा का बी हो गया तो क्या हो गया ब्रॉड, ब्रॉड चौड़ा। इस तरह इसके वर्ड बनाते रहेंगे। जैसे आप लिखा फा, FLOAT, क्या होगा ये, यस फ्लॉट, फ्लॉट, ठीक है। तो इस तरह बहुत सारे वर्ड हमारे बन जाएंगे, काफी वर्ड बन जाएंगे हमारे इस तरीके से। जैसे हमने लिखा BOAR, तो क्या हो गया ये बॉर। हम इसको सा करते हैं SOAR, सौर। BO यानी कि बा, ARD, तो ORD ऑड, बी में गया बोर्ड। तो मालूम ये चला कि O के साथ A आएगा या O के साथ E आएगा, या फिर O के साथ कोई कॉन्सोनेंट हो फिर E आएगा, तो हमारा लॉन्ग साउंड जाएगा O का। और लॉन्ग साउंड क्या आता है, छोटा O की और भी साउंड है, क्लिप लंबी हो जाएगी। और हम आपको नेक्स्ट क्लिप में आपको बताएंगे और के दूसरे साउंड और कौन से हैं और वो कब चेंज होते हैं। नेक्स्ट क्लिप में इंशाल्लाह आपको हम क्लियर करेंगे। आज के लिए इतना ही। जो वर्ड अलग होते हैं हमने कुछ वर्ड लिख दिए हैं अलग, मतलब कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिन पर रूल्स लागू नहीं होते, और एक्सेप्शन में तो हर साउंड के लेटर्स आते हैं, हर साउंड के। जैसे ये वन, सम, कम, लव, इसमें ओ का साउंड जो है ना वो मिलकर आ रहा है, लव, इस तरीके का साउंड जो है ये एक्सेप्शन में, इस पर रूल्स फॉलो नहीं हो रहा, ठीक है। तो अब आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट मुलाकात होगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसको सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें ताकि दूसरों का फायदा हो और लोग ये देख सकें, सीख सकें। एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। थैंक यू।